स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज का दिन क्यों है खास? तो चलिए आज के दिन की खासियत जान। दोस्तों, आज हमारे पास अत्याधुनिक पेन है, इसलिए लिखावट करना आसान हो गया है। लेकिन कुछ सालों पहले ऐसा नहीं था। लिखना काफी थकावट भरा और परेशानी का काम था। आज हम इनोवेटर चार्ल्स थर्बर के बारे में जानेंगे, जिन्होंने लिखने का एक नया तरीका सामने रखा। दोस्तों, पहले के जमाने में ना तो कंप्यूटर था ना टाइपराइटर, सब कुछ हाथों से लिखना पड़ता था। इसलिए आम लोगों के लिए लिखना थोड़ा मुश्किल काम था। चार्ल्स के मन में भी यह विचार आया कि क्यों ना ऐसी मशीन बनाई जाए जिससे लिखना आसान हो जाए। क्या आप जानना चाहते हैं कि उसकी यह मशीन कैसी रही होगी? इस टाइपराइटर की खास बात थी कि इसमें कागज एक रोलर पर घूमता था और अक्षरों के बीच में खुद ब खुद जगह हो जाती थी। चार्ल्स की बनाई हुई लिखने की मशीन, जिसे उन्होंने चिरोग्राफर नाम दिया था, इसे 18 नवंबर 1845 को पेटेंट मिला। हालांकि चार्ल्स का यह टाइपराइटर थोड़ा जटिल था और इसे चलाना भी थोड़ा मुश्किल था, लेकिन इसने भविष्य की टाइपराइटरों की नींव रख दी। तो दोस्तों, यह कहानी हमें सीख देती है कि कोई छोटे छोटे इनोवेशन आगे चलकर बड़े इनोवेशंस के नींव बनते हैं। इसीलिए इनोवेशन चाहे छोटा हो या बड़ा, वह बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। दोस्तों, आज का सवाल है कि चार्ल्स को उसके मशीन का पेटेंट कब मिला था? तो जल्दी से अपना जवाब कमेंट्स में मोबाइल नंबर के साथ दीजिए और पाइए बख्शीश जीतने का मौका। तो दोस्तों, कैसे लगा आपको आज का दिन विशेष? अगर आपको पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब कर हमारे साथ कल मिलने के लिए रेडी हो जाइए। We are thankful to Armed College for supporting science and innovation.